हेलो फ्रेंड्स, मैं आपके सामने फिर से एक बार आया हूँ एक नए टॉपिक के साथ। मेरा नाम है ज्ञानी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मैंने आपको इससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि आर्डिनो होती क्या है, व्हाट इज आर्डिनो, इसकी मदद से हम क्या क्या सिस्टम डेवलप कर सकते हैं, इसके कितने टाइप्स होते हैं। बेसिकली ये एक आर्डिनो सॉफ्टवेयर है, उसमें लगी होती है एक माइक्रो कंट्रोलर जिसकी कुछ आउटपुट पोर्ट्स होती हैं, कुछ इनपुट पोर्ट्स होती हैं, मेमोरी होती है, पावर प्रोसेसिंग होती है। ये टोटली प्रोग्रामेबल होती है और इस आर्डिनो सॉफ्टवेयर की मदद से हम सीएनसी प्लॉटर डेवलप कर सकते हैं, सीएनसी मशीन बना सकते हैं। सीएनसी जो कि एक जेनेरिक टर्म है विच कैन बी यूज टू डिस्क्राइब मैनी टाइप्स ऑफ सिस्टम और डिवाइस, जैसे कि 3D प्रिंटिंग्स, विनाइल कटर्स, माइनिंग मशीन्स। ये सारी चीज मैन्युफैक्चरिंग मार्केट में बनती है। सीएनसी को हम बोल सकते हैं कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल मशीन, जिसमें मशीन के फिजिकल मूवमेंट को कंट्रोल किया जाता है बाय द गिवन इंस्ट्रक्शन, जो कंप्यूटर के द्वारा जनरेट की जाती है। और उस कंप्यूटर के अंदर आपको तरह तरह के प्रोग्राम मिल जाएंगे। आप जैसा इंस्ट्रक्शन दोगे सीएनसी मशीन वैसी मूवमेंट करेगी। सीएनसी मशीन सरफेस के किसी भी एंगल, किसी भी पोजीशन, किसी भी एक्सिस पर रोटेट कर सकती है, या फिर वो चाहे वो फिर एक्स एक्सिस हो या फिर वाई एक्सिस हो या फिर जेड एक्सिस हो। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि सीएनसी मशीन बनती कैसे है। हाउ कैन वी डेवलप इट।